Hello friends, welcome back. So today we are here in our session 3 for discussion of CSR NET Life Sciences paper, which was held on 27th December at the centers of Assam and Meghalaya. In this session 3, we are going to discuss questions related with an animal physiology and a few questions which has been asked from genetics part. Isse pehle session 1 or session 2 ke andar, we have already discussed the questions related with the cell biology, biochemistry, molecular biology, development biology, immunology and plant physiology. So we are going to discuss the questions first from the animal physiology. The first question is a question from basically acclimatization, or mainly more accurately it is more from the pain responses and how these responses they act on a brain. So let's go through the question. A football player injured in the heat of play did not feel pain until the game is over. मतलब फुटबॉल का मैच है, उसमें एक प्लेयर को चोट लगी, पर जब तक वह गेम खेल रहा था तब तक उसको चोट का एहसास नहीं हुआ, उसे फीलिंग नहीं हुई. Probably स्ट्रेस कंडीशन में जब वो खेल रहा था तो एनाल्जेसिक इफेक्ट हुआ, एक तरीके से हम ये कह सकते हैं, जिसकी वजह से उसको पेन कम हुआ. इनमें से कुछ स्टेटमेंट्स दे रखे हैं और कहा है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट सही है कि जो स्ट्रेस इंड्यूस्ड एनाल्जेसिया के लिए अप्लाई होते हैं. सो लेट्स गो फॉर फ्यू स्टेटमेंट्स. द फर्स्ट स्टेटमेंट इज दैट द रिलीज ऑफ नॉरएपिनेफ्रिन, द रिलीज of norepinephrine from brain stem catecholaminergic neurons in the amygdala reduced during the stress. This statement is true because agar norepinephrine ka production zyada hua to us condition ke andar pain sensation zyada hoga, so this may be a correct statement. Second statement mein kaha gaya hai the reduced release of 2-arginoglycerol in a brain contribute to stress induced analgesia. Nahin, it is not a reduced release, it is a increased release of 2-arginoglycerol. Then statement third is the inhibition of cannabinoid receptor or CB receptors, CB1 receptors in a many brain regions accounted for reduced analgesia in the stress. No, this is also false. It is not an inhibition of cannabinoid receptors. Basically, it must be an activation of cannabinoid receptors. Fourth statement ka kar keh raha hai isme, the activation of CB2 receptors on a microglia in a stress caused an analgesic effect. Yes, that is true. So basically, इस question को solve करने के लिए कुछ preliminary information होनी चाहिए कि जब कभी भी एक तो stress conditions होती है और stress conditions होने पर especially analgesic effect देखने को मिल सकता है. और ये analgesic effect क्यों देखने को मिलता है, उसका major reason है कि under stress conditions the brain it produces some kind of we can say cannabinoids like it produces cannabinoids like you can say arginoglycerol or another cannabinoids could be like arginoethanolamide. So these are two most common cannabinoids which are produced in a brain under stress conditions. These cannabinoids they bind to mainly they act on cannabinoid receptor 2 and cannabinoid receptor 2 basically it is a G protein coupled receptor and it gives a inhibitory signal so that the neurons especially of microglia they start or they we can say they stop releasing an norepinephrine as well as due to this signaling there is a lesser inflammation and pain. Inflammation bhi kam hoga aur pain bhi kam hoga. To baat ye hai ki jab wo player football match ke stress condition mein tha, kaun jeetega kaun harega, us condition ke andar uske brain ke andar there were production of some cannabinoids which are having an effect like a cannabis. These cannabinoids they binds to a cannabinoid receptor. Cannabinoid receptor ke upar bind hone ke baad
ये अंदर की तरफ बेसिकली साइक्लिक ईएमपी का प्रोडक्शन को बंद करते हैं, इनहिबिटरी सिग्नल्स प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से नॉरएफिनेफ्रिन का प्रोडक्शन कम होगा। और नॉरएफिनेफ्रिन का अगर प्रोडक्शन कम होगा उस कंडीशन के अंदर, जो पेन सेंसेशन जितने होने चाहिए उतने पेन सेंसेशन नहीं होंगे। इसलिए इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट ए है और स्टेटमेंट डी है कि एक तो नॉरएफिनेफ्रिन का प्रोडक्शन कम हुआ और दूसरा जो कैनाबिनॉइड रिसेप्टर्स हैं माइक्रोग्लिया के अंदर वह एक्टिवेट हुए। सो दीज टू स्टेटमेंट्स आर ट्रू। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बेसिकली अक्लमटाइजेशन से रिलेटेड है। कोल्ड के अगेंस्ट हम किस तरीके से अक्लमटाइज करते हैं, कोल्ड के अगेंस्ट मतलब एकदम सराउंडिंग टेम्परेचर ठंडा हो फिर भी हम अपनी बॉडी टेम्परेचर को कैसे मेंटेन करके रख पाते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन। पहला वाला क्वेश्चन कि स्ट्रेस कंडीशन में हमें पेन कम क्यों होता है, उससे रिलेटेड था। और अब ये कोल्ड अक्लमटाइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन पे एक बार पलट लेते हैं। ह्यूमन एक्सपोज टू कोल्ड क्लाइमेट्स दे आर एबल टू मेंटेन देयर बॉडी टेम्परेचर। We are endotherms, humans, we are able to maintain body temperature. And for this, various physiological mechanisms could be suggested. Kuch physiological mechanisms hain, un physiological mechanisms ko suggest kiya gaya. Pehli baat kahi gayi hai ki, so baat ye hai, surrounding environment cold hai. और जो भी ह्यूमन है उस ह्यूमन को व्हाट इट हैज़ टू डू इज़ दैट इट हैज़ टू जनरेट अ हीट सो दैट इट कैन मेंटेन एटलीस्ट अ बॉडी टेम्परेचर इन अ कोर रीजन। सो हाउ अ ह्यूमन इज गोइंग टू डू सो। फर्स्ट स्टेटमेंट, द इंक्रीज्ड थर्मोजेनेसिस इन अ ब्राउन एडिपोज टिश्यूज अकर्ड इन अ कोल्ड। यस, दैट स्टेटमेंट इज ट्रू बिकॉज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन अ क्लास दैट द पर्पज ऑफ अ ब्राउन फैट इज not to produce an ATP. The purpose of brown fat mein jo fatty acids beta oxidation pe jayegi us duran there would be no doubt production of NADH ka production hoga, even there would be production of FADH2, or they will deliver their electron to an electron transport chain as well. Electron transport chain ko apne electron bhi deliver karenge, proton grade ka movement bhi hoga, proton gradient bhi banega. Par आपको पता है कि जहां ब्राउन फैट होते हैं वहां के माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर देयर इज अवन मोर प्रोटीन व्हिच इज देयर एंड दैट प्रोटीन इज अ थर्मोजेनिन, जिसकी वजह से प्रोटॉन ग्रेडियंट जिसको F0F1 पार्टिकल के थ्रू आना था जिससे एटीपी प्रोड्यूस करना था, वह एटीपी प्रोड्यूस करने की बजाय प्रोटॉन ग्रेडियंट थर्मोजेनिन जो कि एक हम कह सकते हैं अनकपलर है उसके थ्रू ही प्रोटॉन वापस आ जाते हैं और ऐसा होगा तो देयर वुड बी प्रोडक्शन ऑफ हीट। सो दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इन बायोकेमिस्ट्री एज वेल एज इन एनिमल फिजियोलॉजी दैट व्हाट इज हैपनिंग इज दैट ब्राउन फैट एडिपोज टिश्यूज दे आर हैविंग अ माइटोकॉन्ड्रिया ऑन ए इनर मेम्ब्रेन दे एक्सप्रेस अ अनकपलिंग प्रोटीन रेफर्ड टू एज थर्मोजेनिन व्हिच इंस्टेड ऑफ प्रोड्यूसिंग एन एटीपी इट अलाउ द प्रोडक्शन ऑफ हीट। सो फर्स्ट statement is true, the increased thermogenesis in a brown adipose tissues occurred in cold. Yes, aisa hoga to uski wajah se heat ka production hoga. Ab iska second statement dekhen, isme kaha gaya hai ki jo uncoupling protein 1 hai, uncoupling protein 1 se hamara matlab kya hai, uncoupling protein 1 se hamara matlab hai ki we are talking about a thermogenin and we have already discussed in our regular classes that thermogenin is a one uncoupler or uncoupler mein bhi ye ionophore ki category ke andar reside karta hai aur ye uncoupling protein hai jo adipose tissues ke andar ye proton gradient ko dissipate karta hai heat ke form mein. अगर ये अनकपलिंग प्रोटीन 1 नहीं होता, अगर ये थर्मोजेनिन प्रोटीन नहीं होता तो वही प्रोटॉन ग्रेडियंट F1 चैनल के थ्रू आता और एटीपी का प्रोडक्शन होता। सो दैट स्टेटमेंट इज ऑल्सो ट्रू दैट अनकपलिंग प्रोटीन बेसिकली इन अ ब्राउन एडिपोज टिश्यूज के माइटोकॉन्ड्रिया में इट इज मेनली रिस्पॉन्सिबल फॉर हीट प्रोडक्शन। सो ए एंड बी आर अ करेक्ट स्टेटमेंट। हालांकि हमें इस पर करेक्ट स्टेटमेंट नहीं ढूंढना था, इस क्वेश्चन के अंदर वी हैव टू गो फॉर एन इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स। तो हम आगे भी पढ़ते हैं। लेट्स से द डिक्रीज सिक्रेशन ऑफ कैटेकोलामीन इन कोल्ड एलिवेटेड हीट प्रोडक्शन। नो, देयर इज मोर प्रोडक्शन, इट शुड नॉट बी डिक्रीज, इट शुड बी एन इंक्रीज्ड, क्योंकि इंक्रीज्ड प्रोडक्शन ऑफ कैटेकोलिक अमीन दे विल हैव अ कैलोजेनिक इफेक्ट। सो सी स्टेटमेंट टोटली फॉल्स हो गया, तो हमें सी स्टेटमेंट एक फॉल्स हो गया। और वैसे भी देखें आप, ए ट्रू है इसलिए आंसर हो नहीं सकता, बी भी ट्रू है, बी भी ट्रू है इसलिए आंसर हो नहीं सकता, और सी 100% फॉल्स है तो सी इसमें ऑप्शन में है नहीं इसलिए ये भी नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी हम एक बार आगे पढ़ते हैं। मोस्ट प्रोबेबली आंसर मस्ट बी सी एंड डी। लेट्स से डी स्टेटमेंट्स में कहा जा रहा है द रिफ्लेक्स रिस्पॉन्सेज एक्टिवेटेड बाय कोल्ड वर कंट्रोल्ड फ्रॉम
anterior hypothalamus. No, dear students, we know, we have already discussed, it is not the anterior hypothalamus, it is the, yes, it is a posterior hypothalamus. So D statement B is mein false ho gaya ki cold hai, that is being sensed by the posterior region of hypothalamus. Temperature regulates zarur karta hypothalamus, but hypothalamus, it is not an anterior region, the major regulatory center is a posterior hypothalamus. So D statement is false. So hum yahi keh rahe the, yahi possible iska answer hona chahiye, kyunki C and D is false. E statement bhi ek bar padh lete hain. The counter current exchange of temperature between warm arterial blood, जो warm blood है बाहर की तरफ जा रहा है extremities की तरफ body से, और जो cold है वह body की तरफ move कर रहा है, let's say कि extremities की तरफ जा रहा है human के अंदर, cold is moving toward the interior side, और वह आपस में काउंटर करंट होते हैं, एंटी पैरेलल होते हैं, और उसकी वजह से हीट का कंजर्वेशन होता है. यहां पर यही बात लिखी है कि द काउंटर करंट एक्सचेंज ऑफ टेंपरेचर बिटवीन वार्म आर्टरियल ब्लड फ्लोइंग टुवर्ड लिम्स एंड द कोल्ड वीनस ब्लड कमिंग फ्रॉम द एक्सट्रीमिटीज कंजर्व द हीट, कि जो ब्लड बाहर की तरफ जा रहा है उस जो कि गर्म होगा, और जो ब्लड अंदर की तरफ मूव कर रहा है एक्सट्रीमिटीज से अंदर की तरफ वो ठंडा होगा, पर वो दोनों कॉन्टैक्ट में होगा तो जो वार्म ब्लड है वो सारी हीट बाहर रेडिएट करने की बजाय इट विल स्टार्ट रेडिएटिंग द कंप्लीट हीट टू द ब्लड विच इज रिटर्निंग बैक टू द कोर ऑर्गन्स और टू द वी कैन से सेंटर ऑफ द बॉडी. सो ई स्टेटमेंट भी इसमें ट्रू है. सो फॉल्स स्टेटमेंट इसमें स्टूडेंट्स हैं सी एंड स्टेटमेंट डी. देन मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन. ये देखिए एनिमल फिजियोलॉजी का बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, पिछली बार भी इसी तरीके का क्वेश्चन बना था, एंड दिस क्वेश्चन यू कैन से दैट इट इज़ वेरी इजी. बेसिकली इसके अंदर क्या कहा गया है कि यहाँ पर आप देखें कि देयर इज अ ग्राफ जिसमें एक तरफ टाइम एक्स मतलब जो हर्ट है उसकी टाइम एक्सिस दे रखी है, और इधर तरफ हर्ट के प्रेशर को मेजर किया गया है. सो व्हाट इज इट इज बीइंग सेड कि आर्टरियल द ब्लड फोर्स इनटू एरोटा ड्यूरिंग सिस्टोल सेट अप अ प्रेशर वेव दैट ट्रेवल्स अलोंग आर्टरी आर्टरियल पल्स वेव. तो ये बेसिकली आर्टरियल पल्स वेव के दौरान प्रेशर को मेजर किया गया. सो प्रेशर वेव, और वो भी बेसिकली ड्यूरिंग द सिस्टोल. ऑब्वियसली सिस्टोल के दौरान ब्लड डंप किया जाएगा, उस दौरान प्रेशर है वो ज़्यादा क्रिएट होगा. आगे लिखा हुआ है द फॉलोइंग फिगर डिफेक्ट द प्रेशर वेव्स रिकॉर्डेड फ्रॉम एन आर्टरी ड्यूरिंग अ कार्डिक साइकिल एंड द टेबल बिलो रिप्रेजेंट्स सम पॉइंट्स एंड एसोसिएटेड फीचर इन कॉलम बी. सो पहला कहा कि एक्स पर क्या हो सकता है और वाई पर क्या हो सकता है. तो क्वेश्चन में कहा है कि ब्लड है वह एरोटा के अंदर फोर्स किया जाता है ड्यूरिंग द सिस्टोल, उस दौरान प्रेशर ज्यादा होगा. तो सिस्टोलिक प्रेशर क्या होता है, यू नो दैट दिस वाई मस्ट बी डेफिनेटली अ सिस्टोलिक प्रेशर, और डायस्टोलिक प्रेशर क्या होता है वो भी आपको अच्छी तरीके से पता है. यस, एक्स मस्ट बी अ डायस्टोलिक प्रेशर. तो एक बात तो क्लियर हो गई, एक्स है वह क्या होना चाहिए, डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर. एंड जो वाई पॉइंट है दैट मस्ट बी अ सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर. दो बात, ये बात तो क्लियर हो गई क्योंकि डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर लगभग 80 के आसपास है और सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर है वह 120 mm ऑफ मर्करी है. तो इन दो पॉइंट्स को पहले मैच करते हैं एक बार. सो एक्स क्या होना चाहिए, डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर. एक्स मस्ट बी, एक्स मींस ए मस्ट बी थर्ड. ए मस्ट बी थर्ड, अगर इतना सा भी पता है आपको और कुछ ज़्यादा नहीं भी पता है, इतना ही भी पता हो कि डायस्टोलिक प्रेशर 80 होता है और सिस्टोलिक प्रेशर 120 होता है, तो भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया. बी मस्ट बी सेकंड, और ऐसा तो ऑप्शन एक ही है कि डायस्टोलिक प्रेशर इज 80 एंड सिस्टोलिक प्रेशर इज 120. और डायस्टोलिक माइनस सिस्टोलिक यानी वाई माइनस एक्स करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, डेफिनेटली यू विल गेट अ पल्स प्रेशर. सो या सभी कोई ऑप्शन, यस ये देखो ये हमने यहाँ से सॉल्व कर लिया, वाई माइनस एक्स करेंगे तो यू विल गेट अ पल्स प्रेशर. सो व्हाट इज पल्स प्रेशर, पल्स प्रेशर इज सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर माइनस डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर, जो 40 के आसपास आएगा दैट वुड बी रेफर्ड एज पल्स प्रेशर. और फिर एक्स माइनस वाई, फिर जेड की बात की है, जेड यहाँ पर बताया गया है. देखिए आप इस तरह से प्रेशर बढ़ा, फिर वापस घटा और एक अचानक बढ़ा, तो ये जो थोड़ा सा वापस थोड़ा सा इंक्रीज होता है
एक बार इसे कहा जाता है डायक्रोटिक नॉच. और ये डायक्रोटिक नॉच क्यों होती है, हमने कार्डिक साइकिल में पढ़ा भी था कि जैसे ही एक बार एरोटा के वॉल्स क्लोज होते हैं उस दौरान स्लाइट देयर इज एन अगेन इंक्रीज इन अ प्रेशर एंड दिस ड्यू टू व्हिच इंस्टेड ऑफ अ स्टीप फॉल व्हाट यू फाइंड इज दैट देयर इज अगेन स्लाइट इंक्रीज इन अ प्रेशर एंड देन देयर इज अ फॉल्स अगेन देयर इज अ फॉल. सो दैट हियर दिस इज रेफर्ड टू एज डायक्रोटिक नॉच. तो जेड मस्ट बी अ डायक्रोटिक नॉच. एंड पीछे आपके पास एक ही बचा, दिस इज अ फॉर्मूला दैट इज इफ यू एड सिस्टोलिक प्रेशर प्लस जो डायस्टोलिक प्रेशर माइनस सिस्टोलिक प्रेशर माइनस डायस्टोलिक प्रेशर डिवाइड बाय 3 करोगे तो यू विल गेट अ मीन आर्टेरियल प्रेशर. सो दिस इज द फॉर्मूला दैट इज डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर माइनस डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर डिवाइड बाय 3. यू विल इन दोनों को आपस में ऐड करोगे तो यू विल गेट अ मीन आर्टेरियल प्रेशर. दिस इज डायरेक्ट फॉर्मूला विच वी हैव ऑलरेडी डिस्कस. सो इसका करेक्ट आंसर थर्ड था. हालांकि इसमें तो सिर्फ इतना सा ही पता होता है कि डायस्टोलिक प्रेशर 80 होता है और सिस्टोलिक प्रेशर 120 होता है. इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते थे. देन देखिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी सिंपल सा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है कि इसमें दो डिफरेंट सिनेरियो दे रखा है. एक कंडीशन दे रखी है कि हाइपर एल्डिरोइज्म यानी एल्डोस्टीरॉइड ज़्यादा बन रहे हैं. सो पहली कंडीशन है कि एल्डोस्टीरॉइड्स का प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है. हाइपर एल्डोस्टेरॉइडिज्म ये कंडीशन दे रखी है. और कहा कि एल्डोस्टेरॉइडिज्म ज़्यादा होने पर डायबिटिक ग्लूकोज टॉलरेंस यानी डायबिटीज होने की चांसेस ज़्यादा. बेसिकली डायबिटिक ग्लूकोज टॉलरेंस इज ड्यू टू लो सिक्रेशन ऑफ इंसुलिन. इंसुलिन का प्रोडक्शन कम हो तो उसकी वजह से जो कंडीशन आएगी जिसके लिए वी आर यूजिंग टर्म डायबिटिक ग्लूकोज टॉलरेंस. देन ये कंडीशन हमें दे रखी है. कुछ स्टेटमेंट्स दे रखे हैं पैथोफिजियोलॉजिकल कंडीशंस के लिए पेशेंट्स के बारे में. हमें ये पता लगाना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है. मतलब हमें ये पता लगाना है कि ऐसा क्या हुआ कि हाइपर एल्डोस्टेरॉइड्स की प्रोडक्शन या एल्डोस्टेरॉइड्स की प्रोडक्शन ज़्यादा होने की वजह से पर्सन के अंदर इंसुलिन का प्रोडक्शन कम हो रहा है जिसकी वजह से उसको डायबिटिक ग्लूकोज टॉलरेंस वाली सिचुएशन देखनी है. सो एल्डोस्टेरॉइड्स का रिलेशन हमें एस्टेब्लिश करना है विद द डायबिटिक. सो डायबिटीज के साथ क्या रिलेशनशिप है पहला देखें. तो पहला द इंक्रीज ऑफ सीरम पोटेशियम इनहिबिट द इंसुलिन सिक्रेशन. पहली बात तो इंक्रीज नहीं होगा पोटेशियम का डिक्रीज होगा इसलिए स्टेटमेंट ए फॉल्स हो गया. दूसरा द डिप्लीशन ऑफ सीरम पोटेशियम डिक्रीज्ड ड्यूरिंग इंसुलिन सिक्रेशन. द डिप्लीशन ऑफ सीरम पोटेशियम डिक्रीज्ड द इंसुलिन सिक्रेशन. यस दिस स्टेटमेंट इज ट्रू. अगर पोटेशियम कम हो जाए तो उस कंडीशन में इंसुलिन का प्रोडक्शन कम होगा और इंसुलिन का प्रोडक्शन अगर कम होगा तो उस कंडीशन में डायबिटीज देखने को मिल सकती है. द डिप्लीशन ऑफ सोडियम डिक्रीजेस. नो पहली बात तो सोडियम का यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है और सोडियम का डिप्लीशन नहीं होगा एल्डोस्टेरॉइड कंडीशंस में सोडियम का इंक्रीज होगा. सो दिस स्टेटमेंट इज आल्सो फॉल्स. और फिर कहा गया है थाई एजाइड डायूरेटिक विल वर्सन द कंडीशन ऑफ दिस पेशेंट. यस क्योंकि आप थाई एजाइड डायूरेटिक्स लेंगे जिससे यूरिन का ज़्यादा प्रोडक्शन होगा ज़्यादा पोटेशियम आयन का लॉस होगा और उसकी वजह से सिचुएशन और ज़्यादा बिगड़ जाएगी और ज़्यादा पोटेशियम आयन होगा तो और कम पोटेशियम आयन हो जाएगा बॉडी के अंदर तो इंसुलिन का प्रोडक्शन और भी लेसर होगा. सो ये स्टेटमेंट है. बेसिकली इसके बारे में थोड़ी सी प्रीलिमिनरी इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए थी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे. इसका एक सिंपल सा लॉजिक जो आप अप्लाई कर सकते हो वो ये लॉजिक अप्लाई कर सकते हैं. इसको इस तरीके से भी सॉल्व किया जा सकता है. तो मैं स्टेटमेंट के हिसाब से पढ़ा आप डायरेक्टली व्हाट नॉलेज वाज रिक्वायर्ड इज दैट कि एल्डोस्टेरॉइड्स आपको पता है कि ये डिस्टिल पोर्शंस ऑफ डिस्टिल नेफ्रॉन्स के ऊपर जाकर एक्ट करता है और डिस्टिल नेफ्रॉन के ऊपर एल्डोस्टेरॉइड्स जाकर क्या करता है तो आपको पता है कि ये हम पढ़ भी चुके हैं कि सोडियम चैनल का प्रोपोर्शन बेसिकली जो ल्यूमन फेज है उस ल्यूमन फेज के ऊपर सोडियम चैनल की अमाउंट को बढ़ाता है. सोडियम चैनल का की अमाउंट बढ़ाने का मतलब सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा. और अगर सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन अगर ये सपोज ल्यूमन फेज है और ल्यूमन फेज से सोडियम चैनल की वजह से अब सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन ज़्यादा हो रहा है सोडियम ज़्यादा अपटेक हो रहा है फ्रॉम द ल्यूमन साइड यदि सेल्स दे आर अपटेकिंग मोर अमाउंट ऑफ सोडियम. सो व्हाट विल हैपन ड्यू टू दिस मोर रीअब्जॉर्प्शन एक्सटीरियर वुड बी कंपेरेटिवली नेगेटिव. ल्यूमन फेज है वो नेगेटिव हो जाएगा क्योंकि ज़्यादातर पॉजिटिवली सोडियम आयन है वह अंदर की तरफ अपटेक हो रहे हैं. सोडियम अंदर की तरफ अपटेक होंगे तो उस कंडीशन के अंदर इसको काउंटर बैलेंस करने के लिए
सोडियम को तो आपने एब्जॉर्ब कर लिया, अब इसको काउंटर बैलेंस करने के लिए पोटेशियम चैनल के थ्रू पोटेशियम आयन बाहर आ जाएंगे. तो सोडियम को की कंसंट्रेशन तो हमको हम रीअब्जॉर्ब कर रहे हैं, सोडियम को हम रीअब्जॉर्ब कर रहे हैं, पर पोटेशियम का लॉस हो रहा है. सो डिप्लीशन ल्यूमन फेज में पोटेशियम आ गए और ल्यूमन में ल्यूमन साइड में पोटेशियम आ गए, और जो पोटेशियम ल्यूमन साइड में आया दे वुड बी लॉस्ट आउटसाइड विद द यूरिन. तो पहली बात तो डिप्लीशन ऑफ सीरम पोटेशियम होता है, और ज़्यादा एल्डोस्टेरॉइड होने पर सोडियम की कंसंट्रेशन डिक्रीज नहीं होगी बल्कि सोडियम की कंसंट्रेशन इंक्रीज होगी. सो पहला बात तो ये क्लियर होना चाहिए कि एल्डोस्टेरॉइड्स वाल ज़्यादा होने पर क्या होगा. तो एल्डोस्टेरॉइड्स ज़्यादा होने पर सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा और पोटेशियम का एक्सक्रीशन, सोडियम का एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा, रीअब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा और पोटेशियम का ज़्यादा ज़्यादा एक्सक्रीशन होगा. इतनी सी इन्फॉर्मेशन पता हो तो भी इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता था कि देखो सीरम पोटेशियम बढ़ नहीं सकता था, सीरम पोटेशियम घटेगा. हाँ, सीरम पोटेशियम डिक्रीज होगा, यस ये हो सकता है, और डिप्लीशन ऑफ सोडियम डिक्रीज हो नहीं सकता, सोडियम की कंसंट्रेशन है वो डिक्रीज नहीं होती, सोडियम की कंसंट्रेशन बढ़ती होती, ये हो नहीं सकता. तो अब तक जो हाइपर एल्डोरिज्म हो उसके हिसाब से भी दिमाग लगाकर आप जो करेक्ट आंसर अब तक कह सकते थे बी, और सी हो नहीं सकता था, बी होना चाहिए, सी हो नहीं सकता था, ये दोनों ऑप्शन कट गए, पीछे बी एंड डी ही बचा. डी ऑप्शन में क्या कहा है, जो थायाजाइड डायूरेट्स हैं जो यूरिन प्रोडक्शन को एनहेंस करते हैं, यूरिन को और ज़्यादा से ज़्यादा पास कराते हैं, और ज़्यादा यूरिन का अगर रिलीज कराएंगे तो ऑब्वियसली पोटेशियम आयन का लॉस और ज़्यादा होगा. और पोटेशियम आयन का लॉस एक तो हाइपर एल्ड्रोसम और ऊपर से ज़्यादा यूरिन का प्रोडक्शन, उस कंडीशन में चीज़ें और ज़्यादा बिगड़ जाएगी, क्योंकि जितनी ज़्यादा पोटेशियम की कंसनट्रेशन कम होगी उतना ही इंसुलिन का सिक्रेशन कम होगा, और अगर इंसुलिन का सिक्रेशन कम हुआ उस कंडीशन में फिर डेफिनेटली देयर वुड बी अ डायबिटिक ग्लूकोज टॉलरेंस. तो दिस इंफॉर्मेशन वाज रिक्वायर्ड टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. नाउ स्टूडेंट्स मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. देखिए ये क्वेश्चन है बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ये वैसोप्रेसिन यानी हार्मोन सिग्नलिंग से रिलेटेड क्वेश्चन, और ऐसे क्वेश्चन बार बार बने हैं. इस क्वेश्चन में न्यूरो हार्मोन वैसोप्रेसिन के बारे में है. बेसिकली हम जानते हैं कि पोस्टीरियर मीन्स ये हाइपोथैलेमिक न्यूरोपेप्टाइड है जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी इसको प्रोड्यूस करता है, या अब जिसको कहते हैं न्यूरोहाइपोफाइसिस है, दैट इज बी प्रोड्यूसिंग अ वैसोप्रेसिन. और इसके अंदर क्योंकि हम क्लास में डिटेल में पढ़ चुके हैं कि वैसोप्रेसिन जिसको एंटी डायरेटिक हार्मोन भी कहा जाता है, ये वैसोप्रेसिन या एंटी डायरेटिक हार्मोन किस तरीके से एक्ट करता है. सो इफ यू नो लिटिल बिट, अगर आप क्लास को रिवाइज कर पा रहे हो, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन पहले भी बन चुका है मैं कह रहा हूँ, तो हमने आपको ध्यान पढ़ा था, ध्यान दें कि हमने ये पढ़ा था कि एंटी डायरेटिक हार्मोन बेसिकली दो जगहों पर काम करता है. फर्स्ट इट एक्ट ऑन द टू डिफरेंट टाइप ऑफ जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर, वन ऑफ देम इज अ V1 रिसेप्टर्स. वैसोप्रेसिन जाकर बाइंड होगा V1 रिसेप्टर पर, और V1 रिसेप्टर पर ये कहाँ पर जाकर बाइंड होता है, तो हमें पता है कि इट बाइंड्स टू द स्मूथ मसल्स बेसिकली विच आर लाइनिंग द ब्लड वेसल्स. सो ब्लड वेसल्स के सराउंडिंग में जो स्मूथ मसल्स हैं वहां पर जाकर V1 रिसेप्टर बाइंड होगा, और वहां पर हमने पढ़ा था उसकी सिग्नलिंग की वजह से फाइनली देर इज अ प्रोडक्शन ऑफ सम सेकेंडरी मैसेंजर्स लाइक IP3 एंड डाइएसिलग्लिसरॉल. और इस V1 रिसेप्टर सिग्नलिंग की वजह से मीन्स वैसोप्रेसिन इसके ऊपर बाइंड हो, उसके बाद क्या होता था, तो हम वी वर सेइंग दैट देयर वाज अ वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन, ये काम तो हमने ये पढ़ा था. सो ब्लड वॉल्यूम कम होने पर उस कंडीशन के अंदर देयर इज अ प्रोडक्शन ऑफ एंटी डायरेटिक हार्मोन. सो पहला वन ऑफ द रीजन कुड बी दैट कि इट बाइंड्स टू अ V1 रिसेप्टर. दूसरा इसका काम होता है कि ये V2 रिसेप्टर पर भी बाइंड होता है, और V2 रिसेप्टर्स कहाँ पर होते हैं, तो हमें पता है कि दीज V2 रिसेप्टर्स दे आर ऑन अ कलेक्टिंग डक्ट, और कलेक्टिंग डक्ट के अंदर बेसिकली जो कलेक्टिंग डक्ट के अंदर V2 रिसेप्टर वैसोप्रेसिन बाइंड होगा, जिसकी वजह से साइक्लिक AMP की कंसंट्रेशन है वह रेज होगी. और साइक्लिक AMP की कंसंट्रेशन रेज होने के बाद हमने पूरा कैस्केड पढ़ा था, उसकी वजह से कंसंट्रेट यूरिन है उसका प्रोडक्शन होता है, इसके बारे में वाटर का ज़्यादा से ज़्यादा रीअब्जॉर्प्शन होता है, हमने ये भी पढ़ा था कि एक्वापोरिन की प्रोपोर्शन है वह बढ़ती है. सो अगर सिर्फ इतना सा भी आपको याद रह गया कि V1 रिसेप्टर्स हैं वह ब्लड वेसल्स पर होते हैं और ब्लड वेसल्स को रेगुलेट करते हैं, और V2 रिसेप्टर्स हैं बेसिकली वो कलेक्टिंग डक्ट पर होते हैं, तो भी इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता था. जैसे देखो पहला स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि वैसोप्रेसिन एक्ट ऑन कलेक्टिंग डक्ट ऑफ किडनी टू कंसंट्रेट यूरिन बाय बाइंडिंग टू अ V1 रिसेप्टर. नहीं, यहां पर V1 रिसेप्टर की बजाय क्या होना चाहिए,
V2 रिसेप्टर होना चाहिए, क्योंकि V1 रिसेप्टर का लेना देना ब्लड वेसल से, इसलिए स्टेटमेंट ए फॉल्स हो गया। स्टेटमेंट बी कहा गया है कि वैसोप्रेसिन एक्ट ऑन कलेक्टिंग डक्ट ऑफ किडनी टू कंसेंट्रेट यूरिन, ऑब्वियसली एक्वापोरिन का प्रोपोर्शन बढ़ेगा, वाटर का ज्यादा रीअब्सॉर्प्शन होगा, यूरिन कंसेंट्रेट होगा बाय बाइंडिंग ऑन V2 रिसेप्टर। तो बस इतना सही पता, देखो ये कितना सिंपल सा था, पर इसके लिए इन्फॉर्मेशन ये पता होनी चाहिए कि कलेक्टिंग डक्ट पर V1 रिसेप्टर्स नहीं होते, कलेक्टिंग डक्ट पर V2 रिसेप्टर होते हैं और साइक्लिक। ऑब्वियसली इन दोनों में से कोई एक स्टेटमेंट तो सही होना ही था कि या तो V1 रिसेप्टर या V2 रिसेप्टर, तो अगर ये नहीं पता तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते। अगर आप उसमें कन्फ्यूज हो गए थे एग्जाम के टाइम में तो फिर रिस्क नहीं लेनी चाहिए थी, अदरवाइज ये डायरेक्ट क्वेश्चन था। सो बी स्टेटमेंट इसका सही है। सी स्टेटमेंट कह रहा है दैट इज वैसोप्रेसिन एक्ट ऑन अ ब्लड वेसल्स टू प्रोड्यूस अ कॉन्स्ट्रिक्शन बाय बाइंडिंग टू अ V1 रिसेप्टर एंड एक्टिवेटिंग अ साइक्लिक AMP कैस्केड। फोर्थ स्टेटमेंट में कहा गया है ये बात सही है कि इट इज बाइंडिंग टू अ V1 रिसेप्टर, ये बात भी बिल्कुल सही है, पर गड़बड़ क्या हुई कि साइक्लिक AMP कैस्केड, नो दिस इज फॉल्स, इट इज नॉट एक्टिवेटिंग थ्रू अ साइक्लिक AMP कैस्केड। डी स्टेटमेंट देखें वैसोप्रेसिन एक्ट ऑन अ ब्लड वेसल्स टू प्रोड्यूस अ कॉन्स्ट्रिक्शन, बिल्कुल सही बात है, बाय बाइंडिंग टू V1 रिसेप्टर, ये भी यहाँ तक ये भी बात सही थी, यहाँ तक कोई फ्रेंड, एंड एक्टिवेटिंग फॉस्फोडाइल इनिसिटोल कैस्केड, यस दैट्स ट्रू, दिस स्टेटमेंट इज ट्रू, फॉस्फोडाइल इनिसिटोल कैस्केड जिसमें IP3DAG वाली सिग्नलिंग पड़ी, ये भी सही है। तो करेक्ट स्टेटमेंट इसमें क्या हो गया स्टूडेंट्स, स्टूडेंट इसका करेक्ट हो गया बी एंड डी। देन मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, this question is from buffering, of that how hemoglobin is also play some role in buffering. So usse related a question hai, let's first go through these different statements and then we try to find out which is the correct. Pehla statement kaha gaya hai ki hemoglobin buffering capacity is due to large number of histidine residue. Yes, that statement is true. Histidine ki hum jante hain ki normally pk value 6 ke aas pass hoti hai aur jiski wajah se wo physiological pH ke upar buffering mein role play kar sakta hai, kyunki dekho ek statement histidine de raha hai aur ek threonine de raha hai, threonine ka buffering se koi lena dena nahi ki hemoglobin buffering capacity is due to large number of threonine residue, it is not due to a threonine residue, kyunki threonine ki R chain mein to OH group hota hai jiski koi humne buffering ka role nahi padha hai, to buffering mein role ek to डेफिनेट करेगा, तो ए तो करेक्ट होना ही चाहिए, ए करेक्ट होना ही चाहिए और सी कभी करेक्ट हो नहीं सकता और सी करेक्ट नहीं हो सकता क्योंकि थ्रियोनिन का कोई बफरिंग में रोल नहीं है। अगर इतना सभी इंफॉर्मेशन पता है कि बफरिंग का रोल कौन सा अमीनो एसिड करता है हिस्टिडीन या थ्रियोनिन, तो भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन लेट्स से हम थोड़े और आगे स्टेटमेंट भी पढ़ते हैं, दिस इज द सिंपलेस्ट वे हाउ यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन, बट आगे भी देखते हैं। इमिडाजोल ग्रुप ऑफ हीमोग्लोबिन, इमिडाजोल ग्रुप ऑफ हीमोग्लोबिन से हमारा मतलब है इमिडाजोल ग्रुप ऑफ हिस्टिडीन ऑफ अ हीमोग्लोबिन डिसोशिएट लेस, यस इट डिसोशिएट लेस बिकॉज इट्स पीके वैल्यू इज अप्रोक्सीमेटली 7.7 देन दोज ऑफ ऑक्सी हीमोग्लोबिन, यस दैट्स ट्रू क्योंकि इसकी पीके वैल्यू है वह 7.1 है। जब हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाउंड होता है उस कंडीशन में इसकी पीके वैल्यू कम हो जाती है और पीके वैल्यू कम होने का मतलब है वह कंपैरेटिवली स्ट्रॉन्गर एसिड की तरह काम करता है और कंपैरेटिवली स्ट्रॉन्गर एसिड की तरह काम करने का मतलब यह है कि वह HN को आसानी से डिसोशिएट करेगा, जबकि इमिडाजोल ग्रुप जो है जब सिर्फ हीमोग्लोबिन वाली फॉर्म में है तो उसकी पीके वैल्यू ज्यादा है, पीके वैल्यू ज्यादा मतलब उसकी HN के लिए एफिनिटी ज्यादा है और HN के लिए एफिनिटी ज्यादा है तो डी ऑक्सी हीमोग्लोबिन या सिंपल हीमोग्लोबिन जिसको हम कह रहे हैं वो आसानी से HN को डिसोशिएट या डी प्रोटीन फॉर्म में नहीं जाएगा। तो बी स्टेटमेंट भी सही है, ए एंड बी हैज टू बी ट्रू, और वैसे भी हमने कहा बाकी सारे ऑप्शन तो हम कट कर ही चुके थे, स्टेटमेंट ए एंड बी इज ट्रू। सी स्टेटमेंट कट कर चुके हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हीमोग्लोबिन के अंदर जो बफरिंग करता है दैट बफरिंग इज नॉट डन बाय the threonine, it is done by the histidine. And this statement dekhen, hemoglobin is a strong acid, no it is not a strong acid, biological system mein jo histidine hai uski wajah se buffering ho rahi hai and histidine ki pk value 6 ya हीमोग्लोबिन में तो 7.1 और 7.7 के आसपास होती है जिसकी वजह से इसकी जो बफरिंग कैपेबिलिटी है वो ये रोल प्ले कर पाता है। अगर स्ट्रॉन्ग एसिड होता तो उसकी बफरिंग कैपेबिलिटी नेग्लिजिबल होती, सो और अगर उस कंडीशन में पीके वैल्यू भी काफी कम होती, सो डी स्टेटमेंट भी फॉल्स है। करेक्ट स्टेटमेंट आर द स्टेटमेंट ए एंड स्टेटमेंट बी। देन मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चंस, नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर अ जेनेटिक्स,
Now, we have moved to another section, that is genetics. अब तक हमने animal physiology के question discuss किए थे. Genetics के अंदर, this question is from yeast petite वाले से, जिससे देखकर आपको ऐसा लग सकता है कि ये तो cytoplasmic inheritance का question है. But आप carefully इस question को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये question कहाँ से आया. पहला statement इसमें कहा जा रहा है कि there are two petite yeast. Petite means which are of small colonies. These are two petite yeast. One को हमने mat type A का और दूसरे को mat type alpha का. फिर क्या कहा जा रहा है इसमें आगे देखें. Are crossed. This is also haploid and this is also haploid. They are crossed. और दोनों को cross किया तो एक grandee मतलब एक normal size का yeast बना. Normal size का yeast बना. Means एक तरीके से complementation हो गया. So you produce a 2N cell and 2N cell is grandee means it is of a normal size. बिल्कुल सही बात है ये कहा गया. मतलब इसका मतलब ये कह सकते हैं कि इसमें कोई एक जीन यहाँ पर म्यूट इसके अंदर कोई कमी थी और उसमें कोई कमी थी वो आपस में कॉम्प्लीमेंट हुई और नॉर्मल कंडीशन देखने को मिल रही है. आफ्टर फ्यू माइटोटिक डिवीशन द ग्रांडी डिप्लोइडी स्पोरुलेटेड. कुछ माइटोटिक डिवीशन हुए और फिर स्पोरुलेटेड. स्पोरुलेटेड का मतलब माइटोसिस के बाद इट हैज फॉलोड बाय मियोसिस एंड कुछ एन यानी हैप्लोइड सेल्स प्रोड्यूस हुए. ओके and it was observed that 50% is 2:2 ratio petite or grandee ka dikha. Kuch wapas petite aaye sporulation hone ke baad aur kuch wapas grandee aaye. So 1:1 ka ratio aa gaya. Jab hum genetics padh rahe the tab maine aapko seedha kaha tha ki agar if it is a case of cytoplasmic inheritance us duran स्पोरुलेशन होने के बाद मियोसिस में ऑल और नन फिनोमेनन आएगा. या तो सारे ग्रैंड नॉर्मल साइज ग्रैंडी हो जाएंगे या सारे के सारे पेटाइट हो जाएंगे. जब कभी भी रेशियो 2:2 मतलब 1:1 का आता है तो दैट इज कॉल्ड एज सेग्रीगेशन रेशियो. और सेग्रीगेशन रेशियो 1:1 आते ही समझ में आ जाना चाहिए कि इट इज अ केस ऑफ न्यूक्लियर इनहेरिटेंस. इट इज नॉट अ केस ऑफ माइटोकॉन्ड्रियल इनहेरिटेंस. सो सीधा सा 2:2 यानी 1:1 का रेशियो दे दिया तो इसे समझ में आ जाना चाहिए कि इट ऑल और नन होता. ऑल ग्रैंडी या ऑल पेटाइट तो माइटोकॉन्ड्रिया का केस होता. 1:1 का रेशियो आ रहा है मींस इट इज अ म्यूटेशन इन आर न्यूक्लियर जीन. ये न्यूक्लियर जीन्स का ही कोई लेना देना है. तो अब कुछ बातें कही है. पहला द पेरेंटल स्ट्रैंड हैड टू डिफरेंट माइटोकॉन्ड्रियल रो म्यूटेशन. नहीं माइटोकॉन्ड्रिया इन्वॉल्व ही नहीं हो सकता क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया होता तो फिर ऑल और नन फिनोमेनन आता. फिर 1:1 का रेशियो नहीं आता. ए ऑप्शन हो नहीं सकता. ए ऑप्शन हो नहीं सकता. One of the parent has a recessive nuclear petite mutation. Yes, that could be true. It could be a case of nuclear. One of the parent had a recessive nuclear petite mutation. Yes, this statement could be true. C statement में कहा गया है only one of the mitochondrial petite mutation is inherited in the tetrad. No, it is not a case of mitochondrial petite. क्योंकि अगर mitochondrial petite की बात होती है फिर वापस all or none होता. C भी वापस हो नहीं सकता. D statement, the mitochondria are inherited as a wild type. Yes, mitochondria, they are inherited as a wild type. That statement is true. D statement is true. Now, क्योंकि ये mitochondrial inheritance का question नहीं है, इसलिए mitochondria normal थे, जो defect था वह nuclear genes में था. अब इस question के अंदर थोड़ा सा हम कह सकते हैं कि अगर objection वाली बात है जो मुझे लगती है वो ये लगती है कि यहां पर आपने दो पेटाइट यीस्ट लिया. 1:1 सेग्रीगेशन रेशियो स्टूडेंट्स जब हमने पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि वन ऑफ द माइटोकॉन्ड्रिया उसका न्यूक्लियर जीन नॉर्मल होना चाहिए और दूसरे का म्यूटेंट हो गया. वो रिसेसिव म्यूटेंट हो सकता है जिसकी वजह से आप देखेंगे कि F1 है वह क्या बनेगा कैपिटल A स्मॉल a बनेगा. Obviously, ये कैपिटल ए आ गया न्यूक्लियस की वजह से. इस वजह से ऑल वुड बी ग्रांडी. ये बात समझ में आ रही. और इसका फिर आगे मियोसिस होगा. मियोसिस फर्स्ट में कैपिटल ए स्मॉल ए सेपरेट हो जाएंगे होमोलोगस क्रोमोसोम. आगे क्रोमेटिड सेपरेट होंगे इसलिए 50% हमारे ग्रैंडी बन जाएंगे और 50% हमारे क्या बन जाएंगे पेटाइट. तो ये सही है. सो क्वेश्चन के अंदर अगर ये कहा जाता कि एक वाइल्ड टाइप है और दूसरा
पैटाइट है तो क्वेश्चन थोड़ा और अच्छा होता, पर यहाँ पर क्या क्या है, दो पैटाइटिस ले लिए हैं जिसकी वजह से थोड़ा कन्फ्यूजन और क्रिएट हो गया है. सो करेक्ट आंसर फिर भी इसके स्टेटमेंट बी और स्टेटमेंट डी है. देन दिस इज द क्वेश्चन फ्रॉम पी डिग्री चैट, और इसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन है वो क्वेश्चन में ही दे रखी है कुछ स्टेटमेंट के फॉर्म में, और हमें पता करना है कि कौन कौन से स्टेटमेंट सही है. लेट्स गो थ्रू दिस पी डिग्री चार्ट एंड ट्राई टू फाइंड आउट की वॉट इज द मोड ऑफ इनहेरिटेंस. पहला, द फॉलोइंग डेरिवेशंस वर मेड फ्रॉम पी डिग्री चार्ट. फर्स्ट, द ट्रेट कैन बी वाई लिंक्ड बिकॉज वन पेरेंट प्रोड्यूस दिस वन पेरेंट इट प्रोड्यूसेस अ सेकेंड फोर चाइल्ड. नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर वाई लिंक्ड होता तो करेक्टर मेल से कभी फीमेल के अंदर ट्रांसफर नहीं हो सकता. वाई लिंक्ड ट्रेट्स हैं वो सिर्फ मेल से, फादर से मेल प्रोजेनी तक ही ट्रांसफर हो सकते हैं. सिर्फ इसके अंदर सेकंड के अंदर या फर्स्ट के अंदर ट्रांसफर हो सकता था, वो कभी फोर्थ यानी फीमेल के अंदर ट्रांसफर नहीं हो सकता. इसलिए स्टेटमेंट ए गलत हो गया, और स्टेटमेंट ए गलत होने का मतलब ये दो ऑप्शन सीधे से हट जाते हैं. सो ये तो बहुत सिंपल सा लॉजिकल था. क्यों स्टूडेंट्स, कि अगर ये वाई लिंक्ड होता तो वाई लिंक्ड ट्रेट कैसे फीमेल के अंदर ट्रांसफर हो सकता है? वाई लिंक्ड कभी भी फीमेल के अंदर ट्रांसफर नहीं हो सकता, इसलिए स्टेटमेंट ए बाहर चला गया. स्टेटमेंट बी को हम डिस्कस करते हैं, हालांकि बी दोनों के अंदर ये स्टेटमेंट है, पर फिर भी एक बार बी स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं. द ट्रेट कैन नॉट बी एक्स लिंक्ड रिसेसिव. द ट्रेट कैन नॉट बी एक्स लिंक्ड रिसेसिव बिकॉज सेकंड फोर पेरेंट, सेकंड फोर पेरेंट का मतलब वी आर टॉकिंग अबाउट नाउ, सेकंड फोर पेरेंट की बात की गई है. सेकंड फोर मतलब वी आर टॉकिंग अबाउट दिस पेरेंट. सेकेंड फोर पेरेंट प्रोड्यूसेस थर्ड वन एंड थर्ड चाइल्ड. यस, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अगर एक्स लिंक्ड मानेंगे तो फीमेल को हमें ऐसा बनाना पड़ेगा डिजीज के अंदर, और फीमेल को ऐसा बनाया तो एक जो मेल के पास एक्स क्रोमोसोम आएगा दैट मस्ट बी ऑफ डिजीज टाइप. ये मेल नॉर्मल हो ही नहीं सकता, ये मेल भी नॉर्मल नहीं हो सकता. कि फीमेल इज डिजीज एंड ऑल ऑफ हर मेल चाइल्ड मस्ट बी डिजीज. तो ये बात बिल्कुल सही है कि ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव नहीं हो सकता, क्योंकि एक्स लिंक्ड रिसेसिव होता तो फीमेल को डिजीज है तो उसके सारे मेल चाइल्ड डिजीज होने चाहिए. यहाँ पर मेल चाइल्ड को डिजीज नहीं बताया गया. सो बी स्टेटमेंट सही है, हालांकि इसकी वजह से डिसीजन नहीं हो रहा है बी स्टेटमेंट दोनों में. सी इज अ डिसाइडिंग फैक्टर, क्योंकि एक में सी स्टेटमेंट है एक में डी स्टेटमेंट है. तो लेट्स गो थ्रू द सी स्टेटमेंट. सी स्टेटमेंट में क्या गया कहा गया उसको भी एक बार देख लेते हैं. वॉट इज गिवन इन सी स्टेटमेंट. द ट्रेट कैन बी X linked dominant because one one parent produces second five child. नहीं, अगर ये X linked dominant होता, और X linked dominant होता मतलब male S definitely ऐसा होता XDY, और इस second five के अंदर at least Y chromosome तो female में जा नहीं सकता था, male side से कौन सा जाएगा XD. दूसरी तरफ female से अगर दूसरा X आ भी गया normal वाला तो भी फीमेल को डिजीज होना चाहिए, अगर हम इसको एक्स लिंक्ड डोमिनेंट मानते हैं तो, या ट्रेट एक्सप्रेस होना चाहिए. पर आप देख रहे हैं सेकंड फाइव के अंदर ट्रेट एक्सप्रेस नहीं हो रहा है, तो इट कैन नॉट बी, जबकि यहाँ लिखा है इट कैन बी, सो इट कैन नॉट बी अ एक्स लिंक्ड डोमिनेंट. क्योंकि अगर ये एक्स लिंक्ड डोमिनेंट है और मेल डिजीज है तो ऑल ऑफ हर फीमेल प्रोजेनी मस्ट बी डिजीज, और यहाँ पर फीमेल प्रोजेनी को डिजीज नहीं बताया, इसलिए सी स्टेटमेंट भी पॉसिबल नहीं है. और सी स्टेटमेंट पॉसिबल नहीं तो फिर चॉइस ही हमारे पास एक बची है, दैट इज फर्स्ट ऑप्शन बी डी एंड ई. बट फिर भी एक बार डी स्टेटमेंट को और ई स्टेटमेंट को भी पढ़ लेते हैं. द ट्रेट इज अनलाइकली टू बी ऑटोसोमल रिसेसिव बिकॉज सेकंड सिक्स एंड सेकंड सेवन पेरेंट प्रोड्यूसेस अ थर्ड फोर. यस, बिल्कुल सही बात है, ऐसा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि अगर रिसेसिव होता तो उसको हम स्मॉल ए मानते, रिसेसिव होता उसको भी हम स्मॉल ए मानते, तो ऑब्वियसली प्रोजेनी भी स्मॉल ए डिजीज होना चाहिए था, पर यहां पर डिजीज नहीं बताया गया. सो द ट्रेट इज अनलाइकली टू बी ऑटोसोमल रिसेसिव. ये स्टेटमेंट सही है, डी स्टेटमेंट सही है, बी भी सही है, डी स्टेटमेंट भी सही है. ई स्टेटमेंट की बात कर लें, द ट्रेट मे बी ऑटोसोमल डोमिनेंट. यस, इट मे बी ऑटोसोमल डोमिनेंट. उसके लिए हम क्या मान सकते हैं कि यहां पर कैपिटल ए स्मॉल ए है, यहां पर कैपिटल ए स्मॉल ए है, डोमिनेंट डिसऑर्डर है, और यहां पर डोमिनेंट डिसऑर्डर में यहां पर दोनों रिसेसिव वाले एलील आ गए, इसलिए डिजीज नहीं हुई. डिजीज हम ये मानकर चल रहे हैं कि डोमिनेंट वाले से हो रही है, डोमिनेंट नहीं आया डिजीज नहीं हुई. सो ई स्टेटमेंट भी इसका करेक्ट है. सो करेक्ट स्टेटमेंट आर स्टेटमेंट बी, स्टेटमेंट डी एंड स्टेटमेंट ई.
Moving to next question. This is the simplest question what you can get from bacterial mapping. It's a simple question. Who ni sakta? Basically, question is based upon the co-transformation or co-transformation mein kuch results de rakhe hain. Uske basis par aapko genes order batana tha, sequence batana tha. कंसेप्ट बहुत सिंपल सा है कि वही जीन्स साथ में को ट्रांसफॉर्म होंगे, वही जीन्स साथ में को ट्रांसफॉर्म होंगे जो फिजिकली लिंक्ड है, जो पास पास है. जैसे ए और सी को साथ में को ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं, तो इसके अंदर डेफिनेटली ए और सी पास में. तो सी के साथ आगे कौन सा जीन होगा, डेफिनेटली ये वह जीन होना चाहिए जो सी के साथ को ट्रांसफॉर्म हो रहा है. तो सी के साथ और को ट्रांसफॉर्म कौन हो रहा है, आप देख सकते हैं सी के साथ और को ट्रांसफॉर्म कौन हो रहा है, ई हो रहा है. ई के और आगे जीन कौन सा होगा, वह कौन सा होगा, वह पता कैसे चलेगा, वह डेफिनेटली वह वाला जीन होगा जो ई के साथ वापस ई के साथ ही तो सी जा रहा है, एक दूसरा कौन सा जीन जा रहा है वो हम चेक कर लें. ई के साथ और कौन सा जीन जा रहा है, डी. तो ई के साथ आगे क्या हो गया, डी. अब डी का और आगे साथ कौन सा जीन होगा, कैसे पता करेंगे, तो डी के साथ आगे कौन मूव कर रहा है, बी. बी के साथ और आगे डी के साथ बी भी जा रहा है, बी के साथ और आगे कौन जा रहा है उसको पता करने के लिए बी के साथ देख लें और कौन जा रहा है, एफ. बी के साथ और जा रहा है एफ. F के साथ कौन जा रहा है, ऐसी बस सारे डाटा ही खत्म हो गए, इसका मतलब ऑर्डर क्या हो गया, ऑर्डर कुड बी A C E D B F. सो ऑर्डर या तो आप ऐसा दे सकते हैं A C E D B F, या आप ऐसा भी ऑर्डर दें तो करेक्ट होता B F D E C A, दोनों में से कोई भी आंसर हो सकता था. यहां पर जो आंसर है वह ऑप्शन थर्ड है. ये बहुत सिंपलेस्ट क्वेश्चन है कि ओनली दोज जीन्स वुड बी को transformed together which are physically linked, जो कि पास पास में present है. Then moving to the next question. This question is from simply Mendelian genetics. अगर आपको dihybrid cross आता है तो इस question को आप आसानी से solve कर सकते हैं. सिर्फ terminology थोड़ी सी complicated दी है जिससे students get confused. Otherwise, this is question from our dihybrid cross. So, what information is given in this question? पहले हम उस information को read करते हैं और उसके बाद conclusion draw करने की कोशिश करते हैं कि इसमें से क्या answer हो सकता है. इसमें कहा गया है, in a plant, male sterility is caused by presence of dominant allele for nuclear gene. यानी अगर MS gene है, तो उसकी वजह से sterility आती है. ये कहा गया. इसका मतलब अगर small m माले हम MS की वजह, let's say we use a symbol capital M, और अगर small m है, तो उसका मतलब sterility नहीं आएगी. Means we can say no sterility. क्योंकि क्या कहा गया है यहाँ पर कि dominant allele हो तो उस कंडीशन में मेल स्टरलाइल कंडीशन होती है. सो इस मेल स्टरिलिटी कंडीशन जिसके लिए वी आर यूजिंग अ टर्म कैपिटल एम. देर आर ऑल्सो लाइन विच कैरी अ जीन विद अ डोमिनेंट एफ. अगर डोमिनेंट एफ है तो वो लाइन्स को क्या बनाता है, जो स्टराइल है उनको भी क्या बना देता है, फर्टाइल. वो फर्टिलिटी लेकर आता है, इट रीस्टोर्स मेल फर्टिलिटी, मेल फर्टिलिटी को रीस्टोर करता है. These are called as restorer line. अगर capital F है तो उसे restorer, यानी small f है तो वह non-restorer हो गया, हम ये भी कह सकते हैं. That could be referred to as non-restorer, while F makes the fertile, so we can use a term, fertility को enhance करता है, तो इसको हम restorer कह सकते हैं. अगर एक भी restorer gene है तो it will restore the fertility, and small f है तो उस condition में it will not able to restore. अब ये तो इंफॉर्मेशन दे रखी है, क्वेश्चन अब यहां से स्टार्ट हो रहा है. अ क्रॉस इज मेड बिटवीन मेल स्टराइल लाइन. मेल स्टराइल लाइन मींस डेफिनेटली अ स्टराइल लाइन कुड हैव बीन समवॉट लाइक दिस, मेल स्टराइल लाइन एंड अ होमोजाइगस रीस्टोरर लाइन विच डज नॉट कंटेन एन एमएस लाइन. यानी दूसरी होमोजाइगस रीस्टोरर लाइन है और उसमें कहा है कि कैपिटल एम एस एलील नहीं है, तो इसका मतलब वो डेफिनेटली स्मॉल एम रहा होगा. और ये वाला जो हम बात कर रहे हैं कि इसके अंदर कैपिटल एम जो लिखा हुआ है फर्स्ट अक्रॉस मेड मेल स्टर लाइन, इसमें कम से कम एम डैश यानी ए कैपिटल एम जरूर है, बाकी के बारे में हम कुछ नहीं कह रहे हैं. बट वो उसमें रीस्टोरर जीन नहीं होना चाहिए, क्योंकि कहा गया है कि वह अगर एक भी रीस्टोरर जीन होता तो फिर वो स्टराइल नहीं होता, फिर वो फर्टाइल होता. इनके बीच में क्रॉस कराया, क्रॉस कराने के बाद अगर यहाँ पर एम है तो डेफिनेटली इधर से एक स्मॉल एम आएगा और इधर से एक कैपिटल एफ आएगा और इधर से एक स्मॉल एफ आएगा, इस तरह की कंडीशन आएगी. और फिर कहा गया है कि ऑफ द एफ्रेंजरी ओनली दोज कैरीज एन एम एस अलील वर अलाउड टू सेल्फ पॉलिनेट. क्योंकि अगर यहाँ पर
कंडीशंस क्लियर नहीं है, इसलिए यहाँ से स्मॉल एम भी आ सकता है, और स्मॉल एम आता तो हमारे पास एक ये भी प्रोजेनी है कि इस तरह की कंडीशन भी आ सकती थी एफ वन में, पर हमने कहा कि इन प्रोजेन को हम आगे क्रॉस नहीं करा रहे, हम सिर्फ उन्हीं को आगे क्रॉस करा रहे हैं, एफ वन प्रोजेनी को उन्हीं को क्रॉस करा रहे हैं जो कि जिनके पास एटलीस्ट वन स्टेलिटी वाला जीन, स्टेलिटी न्यूक्लियर स्टेलिटी वाला जीन है, यानी इन अदर वर्ड्स वी आर क्रॉसिंग अ हेट्रोजाइगस, वी आर कैरिंग आउट अ क्रॉस बिटवीन कैपिटल एम स्मॉल एम कैपिटल एफ स्मॉल एफ, और आपको पता है कि इनके बीच में अगर हम क्रॉस कराएं, सो क्रॉस इसका मतलब हमारे क्वेश्चन के हिसाब से क्रॉस किसके बीच में हो गया, कैपिटल एम स्मॉल एम, जिसमें एटलीस्ट वन लोकेशन पर यू आर हैविंग मेल स्टरलाइट फैक्टर एंड देन देयर इज अ एफ एंड स्मॉल एफ, इनका सेल्फिंग करा रहे एफ स्मॉल एम एफ स्मॉल एम, इनकी सेल्फिंग कराने पर आपके पास पता है कि क्या कंडीशन आएगी F2 के अंदर, यस यू नो डेफिनेटली F2, ये F1 है, F1 का क्रॉस कराएं F2 के अंदर, तो M डैश कैपिटल F डैश ऐसा 9 आउट ऑफ 16 जगहों पर आता है, और ये सारे सारे कैसे होंगे, डेफिनेटली दीज वुड बी फर्टाइल क्योंकि इनमें एटलीस्ट एट वन लोकस देयर वुड बी अ फर्टिलिटी जीन, सिमिलरली M डैश स्मॉल M इस तरह की कंडीशन कैसी कितनी जगहों पर होगी 3/16, यहाँ पर आप देखें कि कम से कम एक डोमिनेंट मेल स्टराइल जीन प्रेजेंट है और रीस्टोरर जीन नहीं है, तो डेफिनेटली दीज मस्ट बी स्टराइल, फिर स्मॉल एम कैपिटल एफ डैश, पहली बात तो यहाँ पर स्मॉल एम है वैसे ही फर्टाइल हो जाना चाहिए, और फिर भी रीस्टोरर जीन और है तो डेफिनेटली दीज 3/16 मस्ट बी फर्टाइल, और एक कंडीशन आपकी ऐसी बनेगी जहां पर रीस्टोरर जीन तो नहीं है पर मेल स्टराइल जीन भी नहीं है, सो ये भी कैसे हो जाएंगे फर्टाइल हो जाएंगे, 1/16 वुड दिस वुड ऑल्सो बी फर्टाइल, ये भी फर्टाइल हो जाएंगे, तो अब क्वेश्चन में पूछा क्या गया है कि व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑब्टेनिंग अ मेल स्टराइल लाइन इन एफ टू जनरेशन, तो स्टराइल तो यही आ रही है एफ टू जनरेशन में, एफ टू जनरेशन में स्टराइल होने की चांसेस कितनी हो गई 3 out of 16, सो करेक्ट आंसर इसका हो गया 3 out of 16, सो दिस वाज बेसिकली अ क्वेश्चन फ्रॉम मेंडेलियन जेनेटिक्स डाइहाइब्रिड क्रॉस का क्वेश्चन था, थोड़ा सा पेशेंस रखें, ये क्वेश्चन आराम से हो सकता है, बस इंफॉर्मेशन सारी दे रही थी उसको फॉलो करते हुए हमें आगे बढ़ना था। डियर स्टूडेंट्स नाउ मूविंग टू दिस क्वेश्चन, बेसिकली म्यूटेशन वाले पार्ट से है, ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, सारी इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में ही दे रखी है स्टूडेंट्स, आप एक बार देखें ध्यान से तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। कहा है कि प्रोटीन हैज अ ग्लाइसिन एट 28th पोजिशन, और हमें पता लगाना है कि वो ग्लाइसिन जो 28th पोजिशन पर था, ग्लाइसिन के क्योंकि चार कोडोन होते हैं, इनमें से कौन सा कोडोन वहां पर था एट द 28th पोजिशन, ये हमें पता करना है एट द एंड ऑफ क्वेश्चन, इट कुड बी GGU, इट कुड बी GGC, इट कुड बी GGA और इट कुड बी GGG, बट हमें ये पता करना है कि 28th पोजिशन पर इन चारों कोडोन में से कौन सा कोडोन ग्लाइसिन का वहां पर प्रेजेंट था, उसके लिए कुछ इंफॉर्मेशन दे रखिए। कहा गया है कि जो वाइल्ड टाइप है जिसके 28th पोजिशन पर ग्लाइसिन है, उसके अंदर हमने म्यूटेशन किया, पॉइंट म्यूटेशन किया, जिसकी वजह से ग्लाइसिन आर्जिनिन में कन्वर्ट हो जाता है एट पोजिशन नंबर 28, सो ग्लाइसिन इट गेट कन्वर्ट टू आर्जिनिन, तो आर्जिनिन के कोडोन क्या है पॉइंट म्यूटेशन होने पर, वो आर्जिनिन तो आर्जिनिन कोडोन क्या है AGA और AGG, तो हमें ये पहले पता करना था ग्लाइसिन के ऐसे कौन से कोडोन है जिसके अंदर पॉइंट म्यूटेशन होने पर, न्यूक्लियोटाइड चेंज होने पर वी कैन प्रोड्यूस एन आर्जिनिन, तो या तो इट कुड बी अ GGA और इट कुड बी GG, क्योंकि GGA कुड कन्वर्ट टू AGA बाय अ पॉइंट म्यूटेशन, एक ये पॉसिबिलिटी है, और दूसरा जो पॉसिबिलिटी है कि GGG था उसमें पॉइंट म्यूटेशन हुआ और उसकी वजह से AGG हो गया, ये दो पॉसिबिलिटीज है जिसमें पॉइंट म्यूटेशन होकर इस तरीके का चेंज हो सकता है, आर्जिनिन के दो ही कोडोन है, यानी बाकी के दो ऑप्शन तो गए कि ये दोनों ग्लाइसिन के कोडोन हो नहीं सकते, GGU चला गया ऑप्शन में से और जो दूसरा कोडोन GGC है वो ऑप्शन में चला गया, पीछे हमारे पास पॉसिबिलिटीज दो रही कि आइदर इट कुड बी GGA और इट कुड बी GGG, 28th पोजीशन पर कोडोन इनमें से कुछ हो सकता है। फिर कहा गया व्हेन म्यूटेंट वन इज फर्दर म्यूटाजनिस्ट, म्यूटेंट वन यानी म्यूटेंट वन में हम ये मानकर चल रहे हैं या तो AGA हो गया या AGG हो गया जिसकी वजह से वो आर्जिन को कोड कर रहा है, उसको फर्दर म्यूटेंट म्यूटनाइज किया, तो हमारे पास म्यूटेंट 2, 2, 5, 5, 2, 3, 4, 5 जिसकी वजह से वहां पर वापस हमारे पास आइसोल्यूसिन आ गया, थ्रियोनिन आ गया, सीरीन आ गया और ग्लाइसिन आ गया, तो अब इन इस म्यूटेंट से क्या ये अगर ये
कंडीशन है तो क्या इनसे चारों वापस म्यूटेंट बनाए जा सकते हैं, और दूसरा ये कंडीशन है तो क्या इससे भी चारों वापस म्यूटेंट बनाए जा सकते हैं, यही तो हमें चेक करना है. सो लेट्स से अगर कोडोन ओरिजिनल कोडोन जी जी ए था, पॉइंट म्यूटेशन के बाद हुआ ए जी ए हो गया, तो ए जी ए से अगर ए जी ए से एक पॉइंट म्यूटेशन करने पर ए जी ऑब्वियसली यू करेंगे, सिंगल न्यूक्लियोटाइड का चेंज किया तो आपके पास क्या बन सकता है, सीरीन बन सकता है, सीरीन बन गया. ए जी ए अगर कोडोन मानकर चल रहे हैं, हम ए जी जी नहीं मानकर चल रहे हैं, अभी हम ए जी ए मानकर चल रहे हैं, तो इसके अंदर एक पॉइंट म्यूटेशन कराया, एक पॉइंट म्यूटेशन ए यू ए किया, इस बार सेकंड पोजीशन पर चेंज किया, ऐसा करने पर आप क्या बना सकते हैं, अमीनो एसिड ए यू ए बनाया, तो उससे क्या अमीनो एसिड बना सकते हैं, डेफिनेटली आइसोल्यूसिन भी बन सकता है. ए जी ए अगर मानकर चल रहे हैं तो उस कंडीशन के अंदर आप एक और पॉइंट म्यूटेशन किया और जी की जगह पर अगर आप सी लेकर आ गए, ए सी ए लेकर आ गए, तो उसकी वजह से कौन सा अमीनो एसिड बन सकता है, यस देयर कुड बी आल्सो प्रोडक्शन ऑफ थ्रियोनिन. सो थ्रियोनिन का ये वाला कोडोन भी पॉसिबल है, ए जी ए से ए सी ए भी बनाया जा सकता है. और फोर्थ, ए जी ए के ऊपर पॉइंट म्यूटेशन करने के बाद एक और म्यूटेंट फॉर्म वापस ग्लाइसिन आ सकता है कि नहीं आ सकता, तो देखें कि ए जी ए से आप जी जी ए बना सकते हैं, और जी जी ए वापस बनाया, रीस्टोर वापस नॉर्मल कंडीशन में किया, तो वापस आपके पास क्या आ सकता है, ग्लाइसिन आ सकता है. बिल्कुल, ये सारी कंडीशन को सेटिस्फाई करता है. पर अगर हम कोडोन को ए जी जी मानकर चले कि कोडोन ये नहीं है, कोडोन हमारा ए जी जी है, यानी ओरिजिनल कोडोन अगर हम ये मानकर चले कि जी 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 था जो चेंज हो गया ए जी जी में, तो क्या इस म्यूटेंट कोडोन से क्या वापस ये चारों अमीनो एसिड बनाए जा सकते हैं, तो ए जी जी से आप ए जी सी तो बना सकते हो, ये एक पॉसिबल है. ए जी जी से आप ए जी एक न्यूक्लियोटाइड का चेंज कर आप आइसोल्यूसिन प्रोड्यूस नहीं कर सकते, क्योंकि आइसोल्यूसिन प्रोड्यूस करने के लिए आप ए यू कर रहे हो, इस पोजीशन पर चेंज कर रहे हो, ए यू कर लिया ठीक है, पर नीचे पीछे जी तो रखना पड़ेगा, पर यहां पर जी है ही नहीं, इसलिए ये आंसर नहीं हो सकता, ए जी जी कैन नॉट बी अ कोडोन. सो करेक्ट कोडोन क्या हो सकता है स्टूडेंट्स, यस करेक्ट कोडोन इन दोनों में से पहले चार में से दो ऑप्शन बाहर चले गए, फिर पीछे दो कोडोन बचे, इनमें से पॉसिबिलिटी किसकी है, कोडोन ए जी ए, और ए जी ए किससे डिराइव हुआ, ओरिजिनल ग्लाइसिन का कोडोन, इसका मतलब क्या रहा होगा, जी जी ए, इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन थर्ड. So dear students, these were the questions which we have discussed in this session 3. Ab hum wapas next session ke andar ecology aur evolution ke question discuss karenge. So again subscribe our channel, stay connected, so aapko notification milta rahe, aur jaise hi main next jo session hoga usme ecology aur evolution ke question aur even diversity ke questions hain discuss karunga. So once again thanks for watching my video.